नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल रोहित बामणिया में। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कीबोर्ड तो मीन्स बेसिक सा पॉइंट अपना, तो बेसिक से ही हम स्टार्ट करें। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कीबोर्ड। तो कीबोर्ड के जितने भी कंपोनेंट हैं, मतलब जो नॉर्मली चलाने के टाइपिंग वगैरह, जो सिर्फ यही सीखेंगे। कीबोर्ड हमने पहले समझ लिया था, लेकिन टाइपिंग का जो है वो आज सीख लेंगे। ठीक है, तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और दिखाता हूँ आपको किस टाइप से जो है वो कीबोर्ड पर टाइपिंग कर सकते हैं और नॉर्मली। तो दोस्तों, टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कीबोर्ड के बारे में। जो भी अपनी ये बीच की रो है ना, बीच की रो SDF वाली, इसको बोलते हैं। ये तीनों रो है अपनी। तो फर्स्ट वाली जो बीच वाली है, इसको बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं होम रो। जो ये बीच वाली लाइन है, इसको हम बोलते हैं होम रो। और जो क्योंकि ये जितनी भी हम उंगलियाँ जो है यूज़ करने के बाद यहीं इसी लाइन पे आके जो वो रुक जाती हैं। जैसे हमें 8 प्रेस करना है, तो 8 प्रेस करने के बाद हम वापस इसी रो पे आ जाते हैं, इसलिए इसे होम रो बोला जाता है। ऑल ओवर कहीं पे भी हम काम करने के बाद जो है यहीं पे आ जाते हैं अपना बीच वाली रो में, इसीलिए इसे होम रो बोला जाता है। क्योंकि ये घर की तरह हम यहाँ पे वापस हम आके रुक जाते हैं, तो इसे बोलते हैं होम रो। तो जो इससे ऊपर वाली रो में, इसको बोलते हैं अपर रो। मीन्स अपर रो मीन्स इससे ऊपर वाली रो को, बीच वाली रो से ऊपर वाली रो को अपर रो बोलेंगे। और ये होती है डाउन रो मीन्स बॉटम रो, क्योंकि ये बीच वो अपने होम रो से नीचे होती है, इसीलिए इसे बॉटम रो बोला जाता है। और ये जो अपना होता है, ये बोला जाता है नंबरिंग। इनको बोला जाता है नंबरिंग रो। मीन्स इसमें नंबर अपने सारे होते हैं। और ये होता है जो इसको बोला जाता है नंबर पैड। मीन्स नंबर पैड इस पे, क्योंकि इस पे नंबर पैड होते हैं, अपने जितने भी नंबर आए होते हैं वो इसी के अंदर लिखे होते हैं, इसलिए इसके नंबर पैड बोला जाता है। हमारे टोटल 2 हाथ है और 2 हाथ में 10 उंगलियां हैं। ठीक है, 5 इस साइड 5 इस साइड, लेकिन यूज़ हमारी इसमें से 9 होती हैं। वो मैं बता देता हूँ आपको 9 कैसी होती हैं। क्योंकि जो अपने ये अंगूठा होता है ना, ये इस वाले, ये हिंदी टाइपिंग हो या फिर इंग्लिश टाइपिंग हो, दोनों में से जो है किसी भी राइटिंग में जो है ये वर्क नहीं करता। मीन्स जो अपना एक ही अंगूठा है, ये स्पेस बार पे काम करता है, बाकी सभी उंगलियां काम करती हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इस उंगली को इस तरीके से बिठा देना है, इनको ASDF पे लेफ्ट साइड को, और इस और बीच में 2 गैप देके G और H का। तो सेमी कॉलम से लेके अपना और H से J तक, मीन्स H वाले से इस साइड तक, J तक जो है अपना राइट वाला हैंड यूज़ कर लेना है। और जो अपना थंब है उसको स्पेस बार पे रख लेना है। तो इस टाइप से जो हम इसको अपने टाइपिंग स्टार्ट करनी है स्लोली स्लोली। जो क्या करना है हमें, ये SDF अपना 1 2 3 4 से स्टार्ट करना है, और फिर आगे से आगे स्टार्ट करते रहना है इस साइड से सेमी कॉलम से। तभी हम थोड़ा जो है टाइपिंग कर पाएंगे। मीन जैसे ASDF, जैसे बीच में इस टाइप से करना है। वो सेकंड जो है अपना हैंड है, जो सेकंड हैंड है, वो सेकंड बार में यूज़ करेंगे। फर्स्ट टाइम ही हम करेंगे लेफ्ट साइड का। तो वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे। जैसे ASDF प्रेस करेंगे 1 2 3 4, तो उसके बाद करेंगे हम सेमी कॉलम से, सेमी कॉलम L, और ये यहाँ तक ले जाएंगे F तक। तो इससे जो अपना तब उससे स्पेस बार अपना क्लिक करेंगे। वैसे ये SDF सेमी कॉलम, और वो इस वाली J तक लाइन, ऐसे ही 1 2 3 4 4 3 2 1 और स्पेस बार ऐसे करते रहेंगे। और जो भी हमें और भी कुछ प्रेस करना है, जैसे U वगैरह कुछ भी प्रेस करना है, तो प्रेस करने के बाद जो हम वापस यहीं पे आ जाएंगे अपनी बीच वाली रो पे। तो इसी टाइप से हमें 2 3 दिन लगातार टाइपिंग करनी है। और ऐसे ही टाइपिंग करते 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 कुछ बहुत से तो अपने क्या कहते हैं उसको, टोनर भी हैं, बहुत सी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिनके जरिए हम जो अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं। लेकिन अभी हम जो है नॉर्मली कर रहे हैं, जैसे ही हम कोई भी की है उसको दबाने के बाद वापस आ जाते हैं, और वैसे ही हम जो है प्रॉपरली सीख पाएंगे। लेकिन अभी तो हम बेसिक कर रहे हैं, तो इसके लिए सिर्फ हम इसको अपनी डीपली नहीं समझाएंगे। और जो है इसकी बस नॉर्मली जानकारी देने के बाद ऐसे ही जैसे ये काम करते हैं, जैसे इस साइड करेंगे तो नंबरिंग सब कुछ, मतलब मेन नॉर्मली आपको समझा दिया है। तो अभी जो है बेसिक कर रहे हैं, तो बेसिक करने के बाद, और हाँ, इस थंब का मैं भी इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। क्यों नहीं यूज़ करना, क्योंकि इससे हमारी गलती होने की बहुत खतरा रहता है। सिर्फ हमने क्या करना है, ASDF और ये अपना सेमी कॉलम LKJ, सिर्फ ये प्रेस करना है। ये प्रेस, इनसे हमें प्रैक्टिस करनी है। और जो भी हमें की मीन्स किसी भी सॉफ्टवेयर के जरिए हम जो है कीबोर्ड की अपनी की जो है, कीबोर्ड को जो है अपना नॉलेज ले सकते हैं नॉर्मली। अभी मैंने समझाया आपको। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, और चैनल सब्सक्राइब कर देना। और भी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें।